दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आपके इंस्टाग्राम रील पर इस तरह से आपका साउंड नहीं आ रहा है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी भी रील को मैं ओपन कर रहा हूं तो किसी में मुझे साउंड सुनाई नहीं दे रहा है। तो इसी तरह की प्रॉब्लम अगर आपके साथ भी आ रही है, आपकी इंस्टाग्राम की रील में आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप किस तरह से ठीक कर सकते हैं, उसी का प्रोसेस आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि इंस्टाग्राम की साउंड प्रॉब्लम को किस तरह से ठीक किया जाता है, तो आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले से वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला काम तो आपको ये करना है दोस्तों, कभी कभी क्या होता है कि जब हम इंस्टाग्राम की रील को ओपन करते हैं तो गलती से स्क्रीन पर हमारी फिंगर टच हो जाती है। तो फिंगर टच होने की वजह से हमारी इंस्टाग्राम रील की आवाज़ बंद हो जाती है। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे आप इसको टच करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि साउंड वापस आ चुका है और जैसे ही मैंने दोबारा टच किया तो यहाँ पे साउंड जा चुका है। तो पहली सेटिंग तो आपको देख लेनी है। अगर आपका यहाँ से साउंड एनेबल है लेकिन फिर भी आपके इंस्टाग्राम की रील में साउंड नहीं आ रहा है, तो इस कंडीशन में आपको करना क्या, चलिए उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए आपको यहाँ से बैक ले लेना है। बैक लेने के बाद सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले इंस्टाग्राम को सर्च कर लेना है। इंस्टाग्राम को सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको चेक कर लेना है कि इस तरह से अगर आपका यहाँ पे अपडेट अवेलेबल है तो आपको अपने इंस्टाग्राम की एप्लीकेशन को सबसे पहले अपडेट कर लेना है। जैसे आप अपने इंस्टाग्राम की एप्लीकेशन को अपडेट करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सोल्व हो जाएगी। लेकिन अगर इतना करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सोल्व नहीं हो रही है, आपके इंस्टाग्राम में साउंड नहीं आ रहा है, तो उस कंडीशन में आपको करना क्या है दोस्तों, आपको अपने इंस्टाग्राम की एप्लीकेशन पर लॉन्ग प्रेस करना है। इंस्टाग्राम की एप्लीकेशन पर लॉन्ग प्रेस करेंगे, ऊपर आपको ऐप इन्फो का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको सिंपली ऐप इन्फो पे चले जाना है। ऐप इन्फो पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। बाद आपको सबसे फर्स्ट नंबर पर जो स्टोरेज का ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको सिंपली स्टोरेज में चले जाना है। स्टोरेज में जाने के बाद सबसे नीचे बॉटम पे आपको क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा। जैसे आप इस पर टैप करेंगे आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। फर्स्ट आपको क्लियर कैशे का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सबसे पहले क्लियर कैशे कर लेना। अगर क्लियर कैशे करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है, आपकी इंस्टाग्राम रील में साउंड नहीं आता है, तो उसके बाद आपको यहाँ से क्लियर ऑल डाटा कर देना है। जैसे आप क्लियर ऑल डाटा करेंगे तो आपकी इंस्टाग्राम की एप्लीकेशन यहाँ पे बिल्कुल फ्रेश हो जाएगी और आप उसमें से ऑटोमेटिक लॉग आउट हो जाएंगे। लॉग आउट होने के बाद आपको फिर से अपनी इंस्टाग्राम की एप्लीकेशन को ओपन करना है और उसमें अपने यूजर नेम और पासवर्ड के थ्रू वहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद जब भी आप अपनी इंस्टाग्राम की एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो इस तरह से आपका साउंड यहाँ पे वापस आ जाएगा और आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सोल्व हो जाएगी। तो अगर आपके भी इंस्टाग्राम में साउंड नहीं आ रहा है तो इन स्टेप को फॉलो करके आप अपनी इस प्रॉब्लम को बहुत ही आसानी से सोल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले से वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।